मारण की बात करे तेरे यार के मारण की बात करे तेरे यार के औकात बात है छोरा राव साहब के मजाक थोड़ी है रह जोन सा बीमार बेटा हाथ लावेगा साला पछताएगा ना सुखी पावेगा सुन कान बोल गए ओ गुलामी ना होवे देख किसे साले की सुन तेरे यार राव साहब के